माशाल्लाह अमृतसरी माशाल्लाह पट्ठ आ गए ने अपने पंजाब की नंबर 1 ब्रीड माशाल्लाह शुमार होंदी है। माशाल्लाह झालर भी चेक कर सकते हैं, चंगी झालर च वाइट अख दे विच और बिल्कुल तोता फेस ते मुँह जनाब दो दंद जनाब चेक कर सकते हैं, दो दंद ते खूबसूरत और माशाल्लाह नायाब तोहफा ही ने। और जनाब मोटे ताल दी मोटे थड़ियां सूपियाँ ये फायदा ये होंदा विरा के चंगे दुध वाली बकरी बनसी ते जनाब जिस बंदे को लियांदी होंदा गब्बन है, लेकिन विरा आपां तुहानूं खाली बना के देवनी है। तो जनाब एक गारंटी शुदा गब्बन भी है, लेकिन विरा आपां तुहानूं खाली बना के देवना। खूबसूरत और माशाल्लाह नायाब तोहफे ने, जिस विरा नूं चाहिए ये जनाब स्क्रीन ते दिते हुए नंबर ते रबता करके जनाब लै सकते हैं। शौकीन भाइयों वास्ते अनमोल तोहफा है माशाल्लाह। तो लो बिरा टोर फिर के विखा रहे हैं माशाल्लाह। ब्लैक बीटल लाख रुपये की ब्रीड है, इंशाल्लाह तुहानूं 1000 रुपये मिलेगी। तो खूबसूरत और माशाल्लाह नायाब तोहफा है जनाब, और क्वालिटी और हुसन माशाल्लाह तुहाडी अक्खां दे सामने पे। जिस वीरां नूं चाहिए जनाब रबता